ये बताइए आप कहाँ से? कश्मीर से, जम्मू से। जम्मू कश्मीर से। हाँ जी। तो जम्मू कश्मीर पुलिस में आप? पुलिस में। तो ये साइड देखिए आम आदमी का आ जाता है, कोई इसमें कोई एक मिनट, इसमें कोई नुकसान वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि आप कोई दवा खा रहे नहीं है, कोई इंजेक्शन लगवा रहे नहीं है, कोई ऑपरेशन करा रहे नहीं है, तो कोई घबराने की बात नहीं है। आपके जम्मू कश्मीर से पूर्व एसएसपी आ गए, जो रिटायर हो चुके, वो तक आ गए ट्रीटमेंट लेने, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो ये साइड का कब आया तुम्हारे? मेरे 2 साल से। 2 साल से। एक पैर में आया फिर दूसरे में आ गया? दूसरे में, अब दूसरे में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा पहले इसमें। अच्छा क्या सर्वाइकल? ये अब आ रहा है थोड़ा, ये आ रहा है थोड़ा टाइम। ठीक है, आप बिल्कुल ठीक होंगे, अच्छे होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे। तो जम्मू कश्मीर से आना बेकार नहीं जाएगा, ठीक है। वो कौन है आपकी? मेरी वाइफ है। वो वाइफ है, ठीक है। दिखाया हुआ हाँ डॉक्टर। वजन उठाने की मना कर दिया होगा, हाँ नीचे झुकने की मना कर दिया होगा, है ना। मना कर दिए। और ज्यादातर जो है सीढ़ी, लंबी सीढ़ी चढ़े उसकी भी मना कर रखा होगा। सारे काम करोगे आप, ठीक है। जी। ये बताइए आपने कश्मीर से आके ट्रीटमेंट लिया है, जी जी अब हमने आपको दिया है, जी। ये एक्सरसाइज कराई है, कोई दवा नहीं खिलाई, कोई इंजेक्शन नहीं कराया, कोई टेबलेट नहीं खिलाया। क्या आपकी बॉडी हल्की हुई है? हाँ पहले से। ये दर्द बता रहे साहब तो नहीं है? नहीं, और ये पैर? इस पैर में नहीं।